पांडव लौटे बन थे साहस पावक में कनक श्रद्धेश तप कर त्वलिए कुछ और प्रखर नस नस में तेज प्रवाह लिए और नया उत्साह लिए छह विपत्ति जब आती है कायर को भी दहलाती है सूरमा नहीं विचलित होते क्षण एक नहीं धीरज खोते विघ्नों को गले लगाते हैं माटो में राह बनाते हैं मुख से न कभी उफ कहते हैं संकट का चरण न कहते हैं जो आपड़ता सब सहते हैं उद्योग निरत नित रहते हैं सुनो का मूल निशाने को पर खुद विपत्ति पर छाने को है कौन विघ्न ऐसा जग में टिक सके वीर नर के मुख में खम ठोक ठेलता है जब नर पर्वत के जाते पाव उखड़ मानव जब जोर लगाता है पत्थर पानी बन जाता है गुण बड़े एक से एक प्रखर छिपे मानवों के भीतर मेहंदी में जैसी लाली हो बढ़ती का बीज उजियाली हो बत्ती जो नहीं जलाता है रोशनी नहीं हो पाता है पीसा जाता जब इच्छु दंड झरती रस की धारा अखंड मेहंदी जब सहती है प्रहार बनती ललनाओं का शिंगार जब फूल पिरोए जाते हैं उनको गले लगाते हैं वसुधा का नेता कौन हुआ भूखंड विजेता कौन हुआ अतुलित यश क्रेता कौन हुआ नव धर्म प्रणेता कौन हुआ जिसने न कभी आराम किया विघ्नों में रह कर नाम किया जब विघ्न सामने आते हैं सोते से हमें जगाते हैं मन को मरोड़ते हैं पल पल तन को झंझोरते हैं पल पल सतपथ की ओर लगा कर ही जाते हैं हमें जगा कर ही वाटिका और नव एक नहीं आराम और रण एक नहीं वर्षा अंधर आतप अखंड पौरुष के है साधन प्रचंड वन में प्रशुल तो खिलते हैं बागों में शाल न मिलते हैं कंकड़िया जिनकी सेब सुधर छाया देता केवल अंबर विपदाएं दूध पिलाती हैं लोरी आंधिया सुनाती हैं लाक्षा ग्रह में जो जलते हैं वही सुरमा निकलते हैं बढ़कर विपत्ति पर छा जा मेरे किशोर मेरे ताजा जीवन का रस छन जाने दे तन को पत्थर बन जाने दे तू स्वयं तेज भयकारी है क्या कर सकती चिंगारी है वर्षों तक वन में घूम घूम बाधा विघ्नों को चूम चूम सा धूप घाम पानी पत्थर पांडव आए कुछ और निखर सौभाग्य न सब दिन सोता है देखे आगे क्या होता है मैत्री की राह बताने को सबको सुमार्ग पर लाने को दुर्योधन को समझाने को भीष्म विध्वंस बचाने को भगवान हस्तिनापुर आए पांडव का संदेशा लाए ना अगर तो आधा दो पर इसमें भी यदि कोई बाधा हो तो दे दो केवल 5 ग्राम रखो अपनी धरती तमाम हम वही खुशी से खाएंगे परिजन पर असीना उठाएंगे दुर्योधन वह भी दे न सका आशीष समाज की ले न सका उल्टे हरि को बांधने चला जो था साधे साधने चला जब नाक मनुष्य पर छाता है पहले विवेक मर जाता है हरि ने भीषण हुंकार किया अपना स्वरूप विस्तार किया डगमग डगमग दिग्गज डोले वाल कुपित होकर बोले चंजी बढ़ा कर साध मुझे हाँ दुर्योधन बांध मुझे ये देख गगन मुझ में लय है ये देख पवन मुझ में लय है मुझ में विलीन झंकार सकल मुझ में लय है संसार सकल अमृत फूलता है मुझ में संहार झूलता है मुझ में उद्याचल मेरा दीप्त भाल मंडल वक्ष स्थल विशाल भुज परिधि बंध को घेरे हैं नाग मेरु पग मेरे हैं दीप्ते जो ग्रह नक्षत्र निखर सब है मेरे मुख के भीतर दिग्गोत अदृश्य आकार देख में सारा ब्रह्मांड देख चर अचर जीव जग क्षर अक्षर दशकोटि मनुष्य सुर जातीय मर सतकोटि सूर्य सतकोटि चंद्र सतकोटि सरित सर सिंधु मंद्र सतकोटि विष्णु ब्रह्म महेश सतकोटि जिष्णु जलपति धनेश सतकोटि रुद्र सतकोटि काल सतकोटि दंड धर लोकपाल जंजीर बढ़ा कर साथ घिने हाँ दुर्योधन बांध दिने भूलोक अतल पाताल देख कत्ताल अनागत काल देख यह देख जगत का अदृश्य जन यह देख महा भारत कारण मृतकों से पटी हुई भू है पहचान इनमें कहाँ तू है अंबर में कुंतल चाल देख पद के नीचे पाताल देख मुट्ठी में तीनों काल देख मेरा स्वरूप विकराल देख सब जन्म मुझी से पाते हैं फिर लौट मुझी में आते हैं जिह्वा से करती ज्वाला सघन सासों में पाता जन्म भवन पर जाती मेरी दृष्टि जिधर में लगती है सृष्टि उधर मैं जब भी मूंदता हूँ लोचन छा जाता चारों ओर मरण बांधने तू मुझे आया है जंजीर बड़ी क्या लाया है यदि मुझे बांधना चाहे मन पहले तो बांध अनंत गगन सुने को साध ना सकता है वो मुझे बांध कब सकता है हित वचन नहीं तूने माना मैत्री का मूल्य ना पहचाना तो ले मैं भी अब जाता हूँ अंतिम संकल्प
सुनाता हूँ। याचना नहीं अब रन होगा, जीवन जाए या की मरण होगा, टकराएंगे न छत निखर, बच्चे की रूप वृणी प्रखर, फन शेष नाथ का डोलेगा, विकराल काल मुंह खोलेगा, दुर्योधन रन ऐसा होगा, फिर नहीं की जैसा होगा, भाई पर भाई टूटेंगे, विष बाण बूंद से छूटेंगे, व्यास श्रृंगार सुख लूटेंगे, भाग्य मनुज के फूटेंगे, आखिर तू भूषाई होगा, हिंसा का परदाई होगा, थी सभा संत सभी लोग डरे, चुप थे या थे बेहोश खड़े, केवल दो नर ना खाते थे, राष्ट्र विदुर सुख पाते थे, कर जुड़ खरे प्रमुदित निर्भय, दोनों पुकारते थे जय जय।